अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं शाकिर रहमान ऑफिशियल ब्लॉग। और आज अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं शाकिर रहमान ऑफिशियल ब्लॉग। और आज हम भाई एक शोरूम में आए हैं। यहाँ पे आपको मिलेंगे जो भी गाड़ी आपको चाहिए, यहाँ पर आपको मिल जाएगा। राउटर हर वगैरह सब कुछ, गाड़ी के शोज़ टाइप। तो इसका जो पता है, ये भाई मेन जो बाज़ार है उसमें लोकेटेड है। और थैंक यू। अगर आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर दीजिए। और इंशाल्लाह मैं आप लोगों के लिए अच्छी वीडियो बनाता हूँ। थैंक यू।